हाँ भाई, वेलकम टू जी कवर। देखिए आज हम आपके लेकर आए बायोलॉजी के बहुत ही सिलेक्टेड और टॉप लेवल के क्वेश्चंस। याद रखिएगा, रेलवे एग्जाम्स आप देने जा रहे हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट जो साइंस का पोर्शन है वो है बायोलॉजी का। ठीक है, बायोलॉजी से बहुत अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। प्रेजेंट टाइम में आप देख रहे हैं कि बायोलॉजी के क्वेश्चन दिन पे दिन मॉडरेट होते जा रहे हैं। देखिए, क्वेश्चन मॉडरेट नहीं हो रहे हैं, उसकी लैंग्वेज मॉडरेट हो रही है। ठीक है, अगर आप लैंग्वेज समझ जाएंगे तो आप आराम से एग्जाम भी क्रैक करेंगे। ठीक है, तो आज हमने इसमें जो क्वेश्चन लिए हैं बहुत बार रिपीट भी हुए हैं और ऐसे क्वेश्चन मोस्टली रेलवे एग्जाम से पूछे जाते हैं। आपके रेलवे एनटीपीसी, ग्रुप डी, दो बहुत ही बड़े एग्जाम्स लगे हुए हैं और उन दोनों ही एग्जाम में ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो को देखिए, पहला ही क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में मनुष्य में पाया जाने वाला एक प्रकार का वृद्धि हार्मोन है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। क्या बोल रहे हैं कि निम्नलिखित में मनुष्य में पाया जाने वाला एक प्रकार का वृद्धि हार्मोन है। तो देखिए यहाँ पर 3 हार्मोन्स के नाम आपको दिए गए हैं। एक आपका सोमेटोट्रॉपिक, फिर एक आपका थायरोट्रॉपिक, एक आपका पुटिकापेरक यानी STH, फिर आपका TSH या फिर FSH। तो ये तीनों ही हार्मोन आपको दिए गए हैं और इसमें से पूछा क्या जा रहा है कि मनुष्यों में पाया जाने वाला एक प्रकार का वृद्धि हार्मोन है। तो आपको याद रखना है कि उपयुक्त सभी, क्योंकि ये तीनों ही क्या है, मनुष्य में पाए जाने वाले वृद्धि हार्मोन है। इससे मनुष्य की शारीरिक वृद्धि होती है। ठीक है, तो इन तीनों ही हार्मोन्स को याद रखिए क्योंकि ये क्वेश्चन मोस्टली पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, आपकी निम्नलिखित में वे कौन सी जो ग्रंथि है जो नलिका विहीन होती है, यानी ऐसी कौन सी ग्लैंड है जिनमें डक्ट्स नहीं पाई जाती, यानी किसी भी प्रकार की कोई नलिकाएं नहीं पाई जाती। इनमें जो भी हार्मोन्स बनते हैं वो ब्लड के माध्यम से पूरे शरीर में स्थानांतरित होते हैं, यानी इसमें से हार्मोन्स बने और ब्लड में मिले और ब्लड के माध्यम से बॉडी में सब जगह पर पहुंचते हैं। नलिकाएं नहीं है कि डायरेक्ट नलिकाओं से ये ब्लड को बॉडी के किसी भी पार्ट में पहुंचा दें। ठीक है, तो आपको याद रखना है कि ये तीनों ही उपयुक्त तीनों ही ग्लैंड जो है, या आपकी ये पीयूष ग्रंथि, इसको बोलते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड, फिर थायराइड ग्रंथि या फिर एड्रिनल ग्रंथि, ये तीनों ही जो ग्रंथियां हैं ये हैं आपकी नलिका विहीन ग्रंथियां। इनमें डक्ट्स नहीं पाए जाते। इनमें जो भी हार्मोन्स बनते हैं वो ब्लड के माध्यम से पूरे शरीर में क्या होते हैं, स्थानांतरित होते हैं। एक क्वेश्चन और यहाँ से पूछा जाता है कि निम्नलिखित में कौन सी ग्रंथि है जिसमें से सर्वाधिक हार्मोन्स निकलते हैं। तो ये चीज़ आपको याद रखना है कि सर्वाधिक हार्मोन का स्रावण करने वाली जो ग्रंथि है वो है आपकी पीयूष ग्रंथि। ठीक है, मस्तिष्क में पाई जाने वाली बहुत ही स्मॉल ग्रंथि है, इसको मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं। और आपको याद रखना है पूरे शरीर में जितना भी हार्मोन बनता है उसका निगमन और नियंत्रण, यानी कब हार्मोन कितना चाहिए और किसका कितना मतलब प्रेजेंट होना चाहिए शरीर में, ये सारा काम जो कौन करती है वो पीयूष ग्रंथि करती है। इस कारण इसको जो है मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं। सर्वाधिक जो है हार्मोन भी यहीं से निकलता है, मस्तिष्क में पाई जाती है और बहुत ही स्मॉल, सबसे छोटी ग्रंथि भी यही होती है। ये चीज़ आपको याद रखना है, पीयूष ग्रंथि मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि होती, फिर भी ये क्या है, मास्टर ग्लैंड है। तो ये थोड़ा सी आपको क्वेश्चन लगता होगा कि टफ है, लेकिन बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। अगर आप समझ के चलेंगे तो आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो याद रखिएगा, ये नलिका विहीन तीनों ही ग्रंथियाँ हैं। इनमें जो भी हार्मोन्स बनते हैं ये ब्लड के माध्यम से पूरे शरीर में क्या होते हैं, स्थानांतरित होते हैं। ठीक है, चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि डाइनेसेफेनॉल संरचना किस ग्रंथि में उपस्थित होती है। IMP क्वेश्चन है। क्या बोल रहे हैं, डाइनेसेफेनॉल जो संरचना है वो किस ग्रंथि में उपस्थित होती है। आपको याद रखना है कि रेलवे एग्जाम्स में आपको जो ग्लैंड से काफ़ी अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको याद रखना है पीयूष ग्रंथि में डाइनेसेफेनॉल जो संरचना है ये आपकी पीयूष ग्रंथि में उपस्थित होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका है कि शरीर में कार्बोहाइड्रेट के उपयोग पर नियंत्रित रखने वाला हार्मोन जो अग्नाशय से स्रावित होता है वह कौन सा हार्मोन है। ये आपसे पूछा जा रहा है। याद रखिएगा कि कार्बोहाइड्रेट जो है हमारे शरीर में एनर्जी के स्रोत होते हैं। ठीक है, और इनके उपयोग पर जो नियंत्रित रखता है उस हार्मोन का आपको नाम पूछा जा रहा है। तो याद रखिएगा यहाँ पर बात की जा रही है इंसुलिन हार्मोन की। इंसुलिन हार्मोन कार्बोहाइड्रेट के उपयोग पर नियंत्रित रखते हैं। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है कि इंसुलिन हार्मोन कहाँ बनते हैं। तो आपको याद रखना अग्नाशय में बनते हैं। अग्नाशय में एक सेल्स पाई जाती है, इसको हम लोग बोलते हैं बीटा कोशिकाएं। ठीक है, बीटा कोशिकाओं में इनका श्रावण होता है और इंसुलिन हार्मोन क्या करते हैं, कार्बोहाइड्रेट के उपयोग पर नियंत्रित रखते हैं। इनकी कमी से मनुष्यों में डायबिटीज रोग हो जाता है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको ये भी याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका है कि एक विशेष प्रकार की संरचना जिसको बोलते हैं लैंगरहैंस की मानवीय जो है किस मानवीय अंग में उपस्थित होती है। IMP क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है। क्या बोल रहे हैं, एक विशेष प्रकार की संरचना जिसको हम लोग बोलते हैं लैंगरहैंस की जो है किस मानवीय अंग में उपस्थित होती है। तो आपको याद रखना है लैंगरहैंस जो है ये अग्नाशय में उपस्थित होती है। ठीक है, चलिए
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि एंडोल एसिटिक अम्ल जो है इसको बोलते हैं कैपिटल आई डबल कैपिटल ए का प्रयोग जो है वो किस क्षेत्र में किया जाता है। IAA जिसको हम लोग बोलते हैं एंडोल एसिटिक अम्ल का प्रयोग है जो किस क्षेत्र में किया जाता है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, अगर ये आपको आता है, और अगर आपको नहीं आता तो ये आपके लिए मॉडरेट हो जाएगा। तो आपको याद रखना है कि एंडोल एसिटिक अम्ल का प्रयोग जो किया जाता है वो उद्यान क्षेत्र में किया जाता है। ठीक है, उद्यान क्षेत्र में मतलब बहुत से पौधे ऐसे होते हैं जिनकी हम लोग कलम लगाते हैं, जिसमें हम काफ़ी जल्दी हम जिस पौधों को तैयार करना चाहते हैं, मोस्टली ऐसा कहाँ पर होता है, जितने भी बागानी क्षेत्र हैं वहाँ पर किया जाता है। रीजन क्यों, इससे हमें जल्दी पौधे प्राप्त हो जाते हैं। एंडोल एसिटिक अम्ल में अगर किसी पौधे की कलम को भिगोकर हम लगाते हैं तो उसमें जड़ें जल्दी विकसित हो जाती हैं। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखेगा, एंडोल एसिटिक अम्ल का जो प्रयोग है वो मोस्टली उद्यान क्षेत्र में किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि निम्नलिखित में किस वैज्ञानिक को जो है अंतःस्रावी विज्ञान का जनक कहा जाता है। IMP क्वेश्चन है। देखिए अंतःस्रावी विज्ञान जो है अभी लेटेस्ट में ये बहुत ज़्यादा मतलब इस पर अब गौर किया जा रहा है वैज्ञानिकों द्वारा, क्योंकि मनुष्य में जो बहुत सारे रोग हैं वो जैसे मेटाबॉलिज्म्स की क्रिया के कारण ही होते हैं। यानी मेटाबॉलिज्म अगर आपका ठीक नहीं है तो आपको शरीर में बहुत सारे रोग होंगे, और मेटाबॉलिज्म को बहुत सही रखने का काम कौन करती हैं, जितनी भी आपकी ग्लैंड्स हैं। तो इस समय प्रेजेंट टाइम में ये बहुत बड़ा क्षेत्र होता जा रहा है। तो किस वैज्ञानिक द्वारा जो है इसके लिए काफ़ी अच्छा उल्लेखनीय कार्य किया गया, जिस कारण इन्हें क्या बोलते हैं, अंतःस्रावी विज्ञान का जनक भी बोलते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तो आपको रखना है थॉमस एडिशन। थॉमस एडिशन जो है इन्होंने ही अंतःस्रावी विज्ञान का खोज की, इस कारण इन्हें क्या बोलते हैं, अंतःस्रावी विज्ञान का जनक कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्या है कि पीनियल काय जिसको हम लोग बोलते हैं पीनियल बॉडी ग्रंथि उपस्थित होती है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बताइए क्या बोले हैं, पीनियल काय ग्रंथि उपस्थित होती है। तो याद रखिएगा मनुष्य के मस्तिष्क में पीनियल काय ग्रंथि जो है आपकी उपस्थित होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, थायराइड ग्रंथि अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के किस अक्षर के समान होती है। ठीक है, इस ग्लैंड के बारे में भी आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, क्योंकि ये भी बहुत पूछी जाती है। आपको याद रखना है कि थायराइड ग्लैंड जो है ये आपके गर्दन में पाई जाती है। ठीक है, आप जैसे ये आपकी गर्दन है, ठीक है, ये आपकी गर्दन है, ये गर्दन में देखिए इस तरह, फिर ये इस तरह, और ये फिर इस तरह से ये ग्रंथि क्या होती है, जुड़ी होती है। तो देखिए अगर हम इसका स्ट्रक्चर देखेंगे तो ये इस तरह से बनकर आएगा अंग्रेजी अल्फ़ाबेट H के अनुसार। ठीक है, तो याद रखिएगा थायराइड ग्रंथि की जो अंग्रेजी अल्फ़ाबेट है वो H के अनुसार होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि मिक्सीडेमा जो किस ग्रंथि से संबंधित रोग है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन, क्या बोल रहे हैं, मिक्सीडेमा किस ग्रंथि से जो है संबंधित रोग है। तो आपको याद रखना है ये भी थायराइड ग्लैंड्स यानी थायराइड ग्रंथि से संबंधित रोग है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि बेलिस एवं स्ट्रालिस लेज़र जो है प्रथम किस शब्द को परिभाषित किया। यानी जो आपके वैज्ञानिक है बेलिस एंड स्ट्रालिस लेज़र ने जो प्रथम बार जो है किस शब्द को परिभाषित किया था। तो याद रखिएगा बेलिस एवं स्ट्रालिस लेज़र ने प्रथम बार जिस शब्द को परिभाषित किया था वो है हार्मोन। ठीक है, हार्मोन वर्ड का यूज़ इन्हीं वैज्ञानिकों द्वारा किया गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, वैज्ञानिक कुरुशोवा द्वारा किस पादप हार्मोन की खोज की गई। IMP क्वेश्चन, क्या बोल रहे हैं, वैज्ञानिक कुरुशोवा द्वारा जो है किस पादप हार्मोन की खोज की गई है। तो आपको याद रखना है कि पादप हार्मोन है जिब्रेलिन। जिब्रेलिन की खोज कुरुशोवा द्वारा की गई है, और ये क्वेश्चन बहुत ही बार रिपीट होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बसंतीकरण की प्रक्रिया में किस हार्मोन का प्रयोग किया जाता है। IMP क्वेश्चन, बताइए बसंतीकरण की प्रक्रिया में जो है किस हार्मोन का प्रयोग किया जाता है। तो आपको क्या रखना है, जिब्रेलिन। देखिए हमने एक वीडियो अपलोड करी थी ग्लैंड की, वो आप देख लीजिए, वहाँ पर आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन जो है अंतःस्रावी ग्रंथि है। IMP क्वेश्चन, देखिए आपको याद रखना है कि ग्रंथियों की बात हो रही है तो यहाँ पर दो प्रकार की ग्रंथियाँ पाई जाती है, एक होती है अंतःस्रावी ग्रंथि, एक होती है बहिःस्रावी ग्रंथि। ठीक है, तो आप क्या बोल रहे हैं कि निम्नलिखित में अंतःस्रावी ग्रंथि है। यहाँ 4 ग्रंथि दे रही है, जिसमें से 3 ग्रंथि आपकी बहिःस्रावी है, एक ग्रंथि आपकी जो क्या है वो अंतःस्रावी है। तो आप क्या रख रहे हैं, थाइमस। थाइमस जो है ये एक अंतःस्रावी ग्रंथि है। यकृत, अग्नाशय, लार ग्रंथियाँ, ये तीनों ही ग्रंथियाँ अंतःस्रावी नहीं है, बहिःस्रावी ग्रंथियाँ हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि निम्नलिखित में कौन सा हार्मोन जो है मूत्र में कैल्शियम की मात्रा की वृद्धि करता है। IMP क्वेश्चन, क्या बोल रहे हैं, निम्नलिखित में कौन सा हार्मोन जो है मूत्र में कैल्शियम की मात्रा की वृद्धि करता है, यानी मूत्र में कैल्शियम की मात्रा को बढ़ाता है। बताइए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है।
तो यार क्या, थायरोकैल्सिटोनिन, ठीक है। थायरोकैल्सिटोनिन एक ऐसा हार्मोन है जिसके थ्रू क्या है, मूत्र में कैल्शियम की मात्रा बढ़ती है। आपको याद रखना है कि मूत्र में कैल्शियम की मात्रा क्यों ज़रूरी होती है। देखिए क्या होता है कि अगर शरीर में एक्स्ट्रा कैल्शियम बनता है तो वो क्या बनाता है, स्टोन बनाता है, यानी शरीर के अंदर जो पथरियाँ होती हैं वो कैल्शियम के कारण ही बनती हैं। तो जिस कारण क्या है, मूत्र में जो है कैल्शियम का, जो अनावश्यक कैल्शियम जो हमारे शरीर में यूजेस जिसका नहीं है, उसका बाहर निकलना बहुत ज़रूरी है। तो जो थायरोकैल्सिटोनिन जो हार्मोन है, ये क्या करता है, मूत्र में कैल्शियम की मात्रा को बढ़ा देता है, जिससे कि अनावश्यक कैल्शियम जो है हमारे शरीर से बाहर निकल जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, निम्नलिखित में किस रोग के कारण जो है थायराइड ग्रंथि नष्ट होने लगती है। IMP क्वेश्चन, क्या बोल रहे हैं, निम्नलिखित में किस रोग के कारण जो है थायराइड ग्रंथि जो है नष्ट होने लगती है। तो याद रखिएगा, जो हाशिमोटो रोग, ये एक ऐसा रोग है जब कोई जो रोगी है वो बहुत सारी मेडिसिन्स खाता है। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनमें कई सारी बीमारियां होती हैं, वो रेगुलर क्या है, मेडिसिन्स खाते रहते हैं, तो ब्लड के अंदर जब मेडिसिन्स के साइड इफ़ेक्ट बढ़ने लगते हैं तो उन्हें एक रोग होता है जिसे बोलते हैं हाशिमोटो रोग। और ये रोग क्या करता है, थायराइड ग्लैंड को ख़त्म करने लगता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि लेडिंग जो है कोशिकाएँ उपस्थित होती हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, क्या बोल रहे हैं, लेडिंग कोशिकाएं जो है उपस्थित होती हैं। तो आपको याद रखना है, पुरुष जनन तंत्र में लेडिंग कोशिकाएं उपस्थित होती हैं, ठीक है। याद रखिएगा, लेडिंग लिखा तो इसका मतलब नहीं लेडी में, यहाँ पर करेक्ट आंसर इसका है पुरुष जनन तंत्र में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका, निम्नलिखित में इंसुलिन की कमी से होने वाला रोग है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ये तो लगभग लोगों को आता होगा। मैं इस क्वेश्चन में मैं भी बता सकता हूँ कि मैं 80% लोगों से मैं उम्मीद करता हूँ कि उन्होंने इसका आंसर गलत दिया होगा। क्या बोल रहे हैं, निम्नलिखित में इंसुलिन की कमी से होने वाला रोग है। बहुत सारे लोगों ने मधुमेह लगाया होगा, लेकिन मैं आपको बता दूँ यहाँ पर उपयुक्त तीनों ही, क्योंकि पॉलीयूरिया और कीटोसिस और मधुमेह, ये तीनों ही रोग जो है मनुष्य के अंदर इंसुलिन की कमी से ही होते हैं, ठीक है। बताइएगा क्या मेरा परसेंटेज ठीक है या गलत, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो है पुरुष में विकसित करते हैं। IMP क्वेश्चन, याद रखिएगा, जो है टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन है ये सिर्फ और सिर्फ पुरुषों में पाए जाते हैं। ये क्वेश्चन बन गया आपका, ठीक है। टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन है ये सिर्फ पुरुषों में पाए जाते हैं, और ये पुरुषों में किस चीज़ का विकास करते हैं। तो याद रखिएगा, टेस्टोस्टेरोन के उपस्थिति में ही दाढ़ी मूंछों का विकास होता है, वृषण गुहा का विकास होता है, मजबूत मांसपेशियों का विकास होता है, यानी उपयुक्त सभी। अगर इस हार्मोन की कमी है तो पुरुषों में इन सब चीज़ों का विकास नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर में थायरॉक्सिन की कमी से उत्पन्न रोग है। याद रखिएगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। रुधिर में थायरॉक्सिन की कमी से उत्पन्न रोग है। तो आपको याद रखना, उच्च रक्तचाप, जिसके शरीर में थायरॉक्सिन हार्मोन की कमी होती है, यानी थायराइड ग्लैंड किसी भी कारण क्या है डिस्टर्ब है, और आपके शरीर में मेटाबॉलिज्म्स की जो क्रियाएं हैं वो ठीक से नहीं हो रही हैं, तो आपके ब्लड का प्रेशर जो है बढ़ जाएगा। यानी उच्च रक्तचाप जो होता है थायरॉक्सिन हार्मोन की कमी के कारण होता है। देखिए थोड़ा सी हम डिस्क्राइब इसलिए करते चल रहे क्योंकि क्वेश्चन थोड़े से मॉडरेट लेवल के हैं। ये मोस्टली अगर बायोलॉजी से आप हैं तो आपको समझ में आ जाएंगे। अगर आप बायोलॉजी आप नहीं रही आपकी कभी सब्जेक्ट में, तो आपको थोड़ा सा तो इसको थोड़ा पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है कि शरीर में हुई विकृति को ठीक करने का कार्य करते हैं। विकृति मतलब डिस्ट्रॉय, यानी कोई चीज़ खराब हो गया अगर शरीर में, यानी कोई टूट फूट है, आपको कोई चोट लग गई, आपको कोई घाव हो गया है, तो उस घाव को भरने का यानी ठीक करने का कार्य जो है वो कौन करते हैं। तो आपको याद रखना है, प्रोटीन टूट फूट की मरम्मत करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका कि रासायनिक प्रक्रियाओं के पश्चात निम्नलिखित में कौन सा जो है विघटित नहीं होते। IMP क्वेश्चन, यानी आपके रासायनिक रिएक्शन हो चुकी है लेकिन विघटित नहीं हुए हैं, यानी खत्म नहीं होते हैं। तो यार कि यहाँ पर बात की जा रही है एंजाइम्स की। एंजाइम्स रासायनिक क्रियाओं के बाद भी ज्यों के त्यों बने रहते हैं, ये खत्म नहीं होते, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में किस विटामिन की कमी से मनुष्यों में आंशिक अंधता उत्पन्न होती है। बहुत ही इजी क्वेश्चन। अगर हम इसको डायरेक्ट बोल देते हैं आंशिक अंधता को रतौंधी, तो आप लोग बहुत आराम से कर लेते हैं, लेकिन आंशिक अंधता है थोड़ा सा आप डिस्टर्ब हो गए, लेकिन यहाँ पर बात की जा रही है रतौंधी की ही, और बहुत ही इजी क्वेश्चन है। विटामिन ए की कमी से मनुष्यों में रतौंधी रोग होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि फैलोपियन ट्यूब का जो है आवश्यक जनन संरचना होती है, यानी जो फैलोपियन ट्यूब है ये आवश्यक जनन संरचना कहाँ पर होती है।
तो आपको याद रखना है कि जो फैलोपियन ट्यूब है ये महिलाओं की आवश्यक जनन संरचना होती है, ठीक है। यहीं पर निषेचन की प्रक्रिया कंप्लीट होती है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कभी, फर्टिलाइजेशन की क्रिया कहाँ पर कंप्लीट होती है, तो फैलोपियन ट्यूब में ही होती है। और फैलोपियन ट्यूब जो है मादा जनन तंत्र का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में स्त्रियों में बांझपन का कारण हो सकता है। ये क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है 2 बार, ठीक है। क्या बोल रहे हैं, निम्नलिखित में स्त्रियों में जो है बांझपन का कारण क्या हो सकता है। तो यार देखिएगा, उपयुक्त सभी दुर्बल शरीर हो या फिर अविकसित अंडकोश हो या फिर फैलोपियन ट्यूब की विकृति हो, ये तीनों ही जो है स्त्रियों में बांझपन का कारण बन सकती हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में जो है पुरुषों में नापुंसकता के लक्षण अधिक देखे जाते हैं, यानी किस पुरुष में नापुंसकता के लक्षण जो क्या है अधिक देखे जाते हैं। तो देखिए ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट होता है। तो यार गर्म फैक्ट्रियों में काम करने वाले पुरुषों में भी क्या है जो है नापुंसकता के लक्षण देखे जाते हैं। जो बहुत ज़्यादा लोहार जो होते हैं, बहुत सारा गर्म स्थानों पर जो काम करते हैं या फिर कोयला खदानों में जो काम करते हैं, इनमें क्या होता है अधिक टेम्परेचर के कारण इनके स्पर्म खराब हो जाते हैं। ये तो बिल्कुल ठीक है, इनमें नापुंसकता देखी जाती है। फिर अत्यधिक मादक पदार्थों का सेवन करने वाले पुरुषों में भी जो है नापुंसकता देखी जाती है, क्योंकि अत्यधिक मादक पदार्थों के सेवन से स्पर्म की क्वालिटी जो है वो खराब हो जाती है, ठीक है। फिर अल्प विकसित वृषण, यानी अगर वृषण क्या है अल्प विकसित है तो भी क्या होगा नापुंसकता देखी जाएगी। तो उपयुक्त सभी सही है यहाँ पर, ठीक है। सभी रीजन को याद रखें क्योंकि क्वेश्चन कई तरह से पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि एंटी डायरोटिक हार्मोन की कमी से मनुष्यों में के शरीर पे क्या प्रभाव पड़ता है। हार्मोन का नाम याद रखिए क्या है, एंटी डायरोटिक हार्मोन है। इसकी कमी से मनुष्यों के शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है, बताइए क्या प्रभाव पड़ता है एंटी डायरोटिक हार्मोन की कमी से। तो याद रखिएगा अधिक प्यास लगती है। अगर ये हार्मोन की कमी है तो शरीर में क्या होगा अधिक प्यास लगेगी, ठीक है। नेक्स्ट के निम्नलिखित में मिश्रित ग्रंथि कौन सी है। बहुत इजी क्वेश्चन, लगभग लोगों को आता होगा। निम्नलिखित में मिश्रित ग्रंथि कौन सी है, जिसको हम लोग बोलते हैं मिक्स ग्लैंड। तो यार क्या यहाँ पर बात की जा रही है अग्नाशय की। अग्नाशय एक ऐसी ग्रंथि है जो बहिस्रावी और अंतःस्रावी दोनों ही ग्रंथियों का कार्य करती है। इस कारण हमें क्या बोलते हैं मिश्रित ग्लैंड बोलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है C22H44 यानी 6C जो आपका 22 है, H44 है। तो ये किस विटामिन का रासायनिक सूत्र है। ये क्वेश्चन तो हमें लगता है हम आपके लिए छोड़ें, क्योंकि एक क्वेश्चन का जवाब को तो आपको देना ही बनता है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। C22H44 किस विटामिन का रासायनिक सूत्र है, आप इसका आंसर कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि जनन ग्रंथियों के वृद्धि में सहायक विटामिन है। याद रखिएगा विटामिन ई की बात करी जा रही है। यह जनन ग्रंथियों के विकास में सहायक होता है और इसकी कमी से जनन संबंधी बीमारियां भी हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेफ्थोक्विनोन किस विटामिन का रासायनिक नाम है। तो ये क्वेश्चन बनता है, याद रखिएगा। तो याद रखिएगा विटामिन के का नाम है ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कार्बोहाइड्रेट में कार्बन, हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन का अनुपात क्या होता है। तो याद रखिएगा 1:2:1। कार्बन 1, हाइड्रोजन 2 और ऑक्सीजन 1, ठीक है। ये इसका अनुपात होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में कौन सा जो है कार्बनिक यौगिक जो कि स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाया जाता है। ऐसा कौन सा कार्बनिक यौगिक है जो कि स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाया जाता। तो याद रखिए विटामिन जो है स्वतंत्र अवस्था में कभी भी नहीं पाए जाते, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में जो है मोनोसैकेराइड्स का उदाहरण नहीं है। याद रखिएगा ये कार्बोहाइड्रेट का ही एक उप रूप है मोनोसैकेराइड्स, और इसका एक उदाहरण जो नहीं है वो है सुक्रोज, क्योंकि सुक्रोज है पॉलीसैकेराइड्स ना कि मोनोसैकेराइड्स। बाकी ग्लूकोज, राइबोज, फ्रैक्टोज ये तीनों ही क्या है मोनोसैकेराइड्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट निम्नलिखित में कार्बोहाइड्रेट का एक रूप है। तो मैंने अभी ऊपर आपको बताया, देखो मैंने आपको दो तो बता ही दिया था, मोनोसैकेराइड्स और पॉलीसैकेराइड्स, एक है आपका ऑलिगोसैकेराइड। ये तीनों ही रूप किसके हैं कार्बोहाइड्रेट के, यानी उपयुक्त सभी, ठीक है। नेक्स्ट क्या कि निम्नलिखित में ऊर्जा का सबसे उत्तम स्रोत माने जाते हैं, यानी बेस्ट में बेस्ट क्या बोल रहे हैं, निम्नलिखित में ऊर्जा का सबसे उत्तम स्रोत माने जाते हैं। तो आपको याद रखना वसा जो है ये ऊर्जा का सबसे उत्तम स्रोत है। इसके बाद अगर हम बात करेंगे तो वो है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बालों का उम्र से पहले सफ़ेद होना किस विटामिन की अनियमितता के कारण है।
यानी शरीर में कौन सा विटामिन कम है जिसके कारण जो बाल है वो उम्र से पहले सफ़ेद हो रहे हैं। बहुत से बच्चों के आपने देखा है बाल सफ़ेद हो जाते हैं, बहुत से लड़कों के भी बाल जो है सफ़ेद हो जाते हैं उम्र से पहले। तो ये किस विटामिन की कमी के कारण है? तो याद रखिएगा विटामिन B3। विटामिन B3 के कारण जो है बाल बहुत जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है पेलेग्रा रोग जो है किस विटामिन की कमी से उत्पन्न होता है? IMP क्वेश्चन बताइए। तो आपको याद रखना है निकोटिनिक, ये विटामिन B5 है। तो एक क्वेश्चन बहुत इजी से याद रखिएगा, पेलेग्रा रोग जो विटामिन B की कमी से होता है। लेकिन अगर ये अंदर से पूछा जाए तो इसका रासायनिक नेम भी कभी कभी दे देते हैं। तो निकोटिनिक विटामिन B3 का रासायनिक नाम है। इसकी कमी से जो है मनुष्यों में पेलेग्रा रोग होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है कि ऑस्टियोमैलेशिया रोग जो है किस विटामिन की कमी से उत्पन्न होता है? तो यार कि विटामिन D की कमी से ये रोग उत्पन्न होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है कि प्रोथ्रोम्बिन के निर्माण में सहायक विटामिन है। याद रखिएगा प्रोथ्रोम्बिन के कारण ही रुधिर का थक्का जमता है। ठीक है, और ये प्लेटलेट्स का निर्माण करती हैं प्रोथ्रोम्बिन। तो इसके निर्माण में सहायक विटामिन कौन सा है? तो याद रखिएगा विटामिन K। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्या कि मानव शरीर में अब तक कुल कितने अंग खोजे जा चुके हैं, यानी बॉडी के कितने पार्ट जो हैं अब तक खोजे जा चुके हैं और अभी भी चल रहा है। देखिए आगे और कितने खोजे जा सकते हैं। तो रखिएगा 80 यानी 80 अंग अब तक जो है पार्ट हैं मानव शरीर के अंदर खोजे जा चुके हैं। भैया आप गिनती करिएगा आप लोग कहाँ से कितना निकाले उन्होंने, लेकिन 80 जो हैं अब तक खोजे जा चुके हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हेपेटाइटिस रोग का कारण होता है? हेपेटाइटिस B, हेपेटाइटिस C, हेपेटाइटिस A या फिर हेपेटाइटिस रोग का कारण होगा हमेशा वायरस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक मादा पुष्प की सबसे महत्वपूर्ण संरचना है। बताइए, एक मादा पुष्प की सबसे महत्वपूर्ण संरचना क्या है? अंडाशय है। पंखुड़ी मादा और नर पुष्प में हो सकती है। पुंकेसर और पुंबड़ू ये दोनों ही नर पुष्प के लक्षण है, ना कि मादा पुष्प के। अंडाशय मादा पुष्प का लक्षण है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है कि क्रोमोसोम स्पष्ट रूप से देखे जा सकते हैं। तो देखिए स्पष्ट रूप से देखे जा सकते हैं, तो यार कि कोशिका विभाजन के समय क्रोमोसोम में स्पष्ट रूप से दिखाई दे सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्या है कि निम्नलिखित में किसे आयोडीन का सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है? बेस्ट में बेस्ट है। ये चीज़ मैं हमेशा याद दिलाता हूँ आपको, इसलिए क्योंकि क्वेश्चन क्या बोल रहा है ये आप देखिए। बोल कर रहा है निम्नलिखित में आयोडीन का सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है। तो देखिए समुद्री शैवाल, समुद्री घास जो होती हैं ये आयोडीन की सबसे अच्छी स्रोत मानी जाती हैं। नमक, समुद्री मछलियाँ, समुद्री शैवाल ये सभी तो आयोडीन के अच्छे स्रोत हैं, लेकिन सबसे बेस्ट स्रोत जो होता है वो समुद्री शैवाल होता है। ठीक है, तो देखिए ये थे बायोलॉजी के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। चैनल के साथ अगर आप नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, क्योंकि रेलवे एग्जाम्स के लिए हम बहुत ही सिलेक्टेड और बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आ रहे हैं, जिससे कि आपको रेलवे एग्जाम में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। थैंक यू।